इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बताने जा रहे हैं, अगर आपके फ़ोन में साउंड के रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो उसे हम किस तरह से फिक्स कर सकते हैं। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बताने वाले हैं। वीडियो इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, इसलिए आपको वीडियो को लास्ट तक देना है, तभी तो आपको समझ में आएगा। जैसे कि आपको साउंड एंड वाइब्रेशन में चले जाना है। उसमें जाने के बाद आपको यहाँ पर चेक कर लेना है कि किसी साउंड को आप मिनिमाइज़ तो किए नहीं होंगे, तो इससे आपको देख लेना है कि आप मिनिमाइज़ किए होंगे तो कभी कभी ये प्रॉब्लम देखने को मिल जाता है, और म्यूट किए होंगे तो इसकी वजह से भी प्रॉब्लम देखने को मिलता है। बेसिकली आप ये सभी बात आपको पता होगा। देन आपको बैक करना है। बैक करने के बाद कभी कभी सॉफ्टवेयर के अपडेट की वजह से ये प्रॉब्लम देखने को मिल जाता है। सिंपली आपको सॉफ्टवेयर में चले जाना है और चेक कर लेना है कि आपको सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं है। देन अगर अभी भी आपका प्रॉब्लम नहीं सॉल्व होता है तो आपको क्या करना पड़ेगा, अपने फ़ोन को पावर बटन को प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद आपको इस तरह से प्रेस कर देना और फ़ोन को रिबूट कर देना। रिबूट करते ही आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। अगर अभी भी प्रॉब्लम आपको नहीं होता तो आपको हार्डवेयर के रिलेटेड प्रॉब्लम आ रहा है तो आपको सिंपली जाना है मोबाइल सर्विस सेंटर में जाकर। अगर आपकी गारंटी में अभी तक होगा तो वहाँ पर फ्री में रिपेयर कर देगा, अन्यथा आपको मोबाइल शॉप रिपेयर दुकान में जाना है, वहाँ से ये प्रॉब्लम है आपको बताना है, वो फिक्स कर देगा। अगर दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेटिव के साथ नॉलेजेबल लगा हो तो डेफिनेटली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।